फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। अपने चैनल पर मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं करेले बनाने की रेसिपी। करेले को बहुत तरीके से बनाया जाता है, इसको किसी भी तरीके से आप बनाइए, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज मैं आपसे करेले बनाने का एक तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने 250 ग्राम करेले लिए जिसमें 3 मीडियम साइज़ के करेले चढ़े थे और ये अच्छे कच्चे हैं करेले और मैंने इन्हें गोल काट के रखा है। धो के अच्छे से वॉश करके इसको मैंने गोल आकार में काट के रखा है। ये देखिए, इस तरह से ये मैंने काट के रखे हैं। और इसके लिए मैंने एक प्याज लिया है, एक बड़ा वाला प्याज लिया है। इसको मैंने इस तरह से कट करके रखा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से लंबे आकार में मैंने इसे काटा हुआ है। और इसके अलावा मैंने जो मसाले इसमें डालने हैं करेले में वो मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने लिया है सूखा धनिया है, ये सूखा धनिया लिया मैंने 1 चम्मच। और ये लिया है सौंफ, ये कलौंजी है। और नमक है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और थोड़ा सा हल्दी, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है और आधा चम्मच मिर्च पाउडर है। इसके अलावा मैंने लिया है ये सरसों का तेल लिया है मैंने। इसको हम सरसों के तेल में बनाएंगे। आप चाहे तो रिफाइंड में बना सकते हैं, पर सरसों के तेल में बहुत अच्छा टेस्ट आता है करेले का। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ये कट करके रखे। सारी चीज़ें एक बार मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ, ये देख लीजिए, ये देखिए। और अब मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इसको बनाना शुरू करते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने गैस ऑन करके उसके ऊपर कढ़ाई रखा है और उसमें हमने जो ऑयल लिया था वो मैं थोड़ा सा ऑयल इसमें डालूंगी और इसको अच्छे से हम गर्म होने देंगे। इसमें से जो कच्चापन है सरसों के तेल का वो निकल जाए तो फिर हम आगे करेले बनाना शुरू करेंगे। तेज़ आंच पे सरसों के तेल का कलर देखिए चेंज हो गया, तेल अच्छे से गर्म हो गया है, हीट निकल रही है इसमें से। तो अभी हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे, बिल्कुल लो कर दिया है मैंने इस टाइम गैस के फ्लेम को। अब गैस के फ्लेम को हमने जो लो किया हुआ है, तो अब हम इसमें अपने ये जो करेले हमने काट के रखे थे वो हम डालना शुरू करेंगे। फ्लेम बिल्कुल अभी इस टाइम पे लो ही रखना है। सब करेले हमने इसमें डाल दिए और अब अच्छे से हम इसको तेल में चला देंगे। और अब गैस के फ्लेम को मैं मीडियम कर रही हूँ, हाई नहीं करना है, अभी मीडियम ही रखना है। लो से अब मीडियम पे कर रही हूँ मैं इसे। और अब इसे हमें ब्राउन होने तक, इसका कलर जब तक चेंज हो रहा है तो हमें इसको अच्छे से फ्राई करना है करेलों को। ये देखिए, ये मीडियम फ्लेम पे इसे हमें फ्राई करना है। अभी करेले हमारे फ्राई हो रहे हैं, ये देखिए हल्का हल्का इसका कलर चेंज हो रहा है। ये एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, जब मैंने करेले काटे थे तो इसमें मैंने नमक नहीं लगाया था। कुछ लोग नमक लगाते हैं क्योंकि कड़वापन निकल जाता है करेले का, लेकिन ये जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आपको, ये बिल्कुल भी खाने में कड़वे नहीं लगेंगे आपको। तो ये देखिए, इसमें मैंने नमक नहीं लगाया था, मैंने इसे सिर्फ धो के इसको अच्छे से वॉश करके और इसे काट कर और ऐसे ही फ्राई कर रही हूँ मैं। तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब ये बन जाएंगे तब आप इसे देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। देखिए फ्रेंड्स, करेले हमारे फ्राई हो चुके हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं इसको। ये इस तरह से फ्राई हो गए हैं। इसको मैंने कभी मीडियम और कभी हाई फ्लेम पर रखकर और फिर तब इसे फ्राई करा। इसको ये देखिए, ये इस तरह से फ्राई होने चाहिए। और इसको कभी मीडियम और कभी हाई फ्लेम पे करना है। लो पर ये थोड़ा देर लगती है इसको करने में, और एकदम हाई पर भी नहीं करना क्योंकि फिर करेले बिल्कुल जल जाएंगे और टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए कभी हाई और कभी मीडियम पे करके इसको अपने आप इसको आपको देखना है कि कब इसको मीडियम करना है और कब हाई करना है, उसके हिसाब से आपको इसे फ्राई करना है। तो देखिए, अब करेले हमारे हो चुके हैं फ्राई। अब मैं गैस को ऑफ करके और अब इसको एक बार देखिए ये किस तरह से फ्राई हुए। मैं आपको थोड़ा सा कैमरा आगे करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितने अच्छे से फ्राई हुए। तो अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। मैं गैस को ऑफ करके और इसे प्लेट में निकाल के फिर आपको देखिए, फ्राई होने के बाद करेले हमारे इस तरह से नज़र आ रहे हैं। ये काफ़ी हद तक सॉफ्ट भी हो गए और बहुत अच्छे से फ्राई भी हो गए। बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। अभी तो इसे हमने बनाना भी स्टार्ट नहीं करा है और ये बहुत कम तेल में फ्राई होते हैं। इसे हमें डीप फ्राई नहीं करना होता है, बहुत कम तेल में हम इसे फ्राई करते हैं। तो चलिए फिर आप बनाना कैसे है इसको वो मैं आपको बताती हूँ। अब सेम कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल जो हमने लिया था अभी उसमें से जो बचा है वो हम इसमें डालेंगे।
और सेम कढ़ाई में ही हमें अब इसे इतना ही तेल डालना है, इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। तो तेल गरम करने होने का थोड़ा सा हम इंतज़ार करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे। ऑयल गरम हो जाएगा तो फिर हम अपने इसको बनाना स्टार्ट करेंगे करेलों को। तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया, क्योंकि कढ़ाई पहले से ही थोड़ी गर्म थी, तो इसलिए तेल जल्दी से गर्म हो गया। तो हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे इस टाइम पर। और अब इसमें हम डालेंगे ये जो हम ये धनिया लिए थे, इसको मैंने थोड़ा दरदरा कूट लिया है। और इसमें हम डालेंगे ये कलौंजी और सौंफ। इनको हल्का सा हम ब्राउन होने के लिए थोड़ा सा फ्राई करेंगे, ब्राउन होने तक। और फिर इसमें हम प्याज डालेंगे, थोड़ा ब्राउन हो जाए तो। जो मसाले डाले थे वो अच्छे से ब्राउन हो गए। गैस का फ्लेम लो कर रखा है मैंने। अब इसमें मैं डालूंगी प्याज। इन सभी मसालों की इतनी अच्छी खुशबू आती है, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं ये। इसमें करेले इस तरह से बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और इसकी खुशबू ही इतनी अच्छी है कि आपका दिल करेगा इसे बना लें और फटाफट खाएं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये करेले। और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है अभी इन मसालों से, जो मैंने कलौंजी, सौंफ और इसमें सूखा धनिया जो डाला था, साबुत धनिया, उससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब इस प्याज को हमें ब्राउन होने तक इसको अच्छे से हमें फ्राई करना है। जब तक ये ब्राउन होते हैं तब तक फ्राई करना है हमें। देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो गए हैं, तो अब इसमें हम हल्दी डालेंगे। हल्दी डाल दी है हमने, इसको अच्छे से चला देंगे। इसमें बहुत कम मसाले डलते हैं, मतलब मसाला बहुत हल्का डालते हैं इसके अंदर, लेकिन इसका स्वाद दोगुना होता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है ये इस तरह से बनाए हुए करेले बहुत ही अच्छे लगते हैं। रोटी के साथ, पराठे के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो प्याज अब हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे ये अपने जो करेले हमने फ्राई करके रखे थे, वो हम इसमें डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। ये प्याज में थोड़ी देर हम इसको और फ्राई करेंगे। वैसे ये पूरी तरह से पक चुके हैं करेले, बहुत सॉफ्ट हो गए। जब हमने इन्हें फ्राई करा था ये तभी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे। अब इसमें डालेंगे हम ये मिर्च पाउडर, और अब हम डालेंगे इसमें सबसे एंड में नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। और मिर्च भी, इसमें बहुत कम मसाले डलते हैं, वो मैंने आपको बताया ही है। और ये बहुत कम मसालों में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये करेले की इस तरह से बनाई हुई सब्जी। ये देखिए अच्छे से हम इसको मिक्स करके और 2 मिनट इसको अच्छे से भून के और फिर हल्का सा इसको मीडियम स्लो गैस पे ही इसको पकने देंगे थोड़ी देर, ताकि मसालों का फ्लेवर आ जाए करेले में। 2 मिनट हो गए ना, हमने इसको अच्छे से भून लिया है और करेले बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। ये इस तरह से करेले बने कि आपके पूरे घर में इसकी खुशबू रहेगी जब आप इसको बनाएंगे। अगर घर में बाहर से भी कोई आ जाए तो उसे भी इतना अच्छी लगती है इसकी खुशबू कि मतलब बहुत ही बढ़िया बनते हैं इस तरह से करेले। तो अब मैं गैस के फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ और उससे पहले मैं इसमें डालूँगी आमचूर, थोड़ा सा आमचूर, जिससे थोड़ा सा खट्टापन आ जाएगा और अच्छा लगेगा टेस्ट। आमचूर इसमें ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो तब भी ये बहुत अच्छे बनते हैं, लेकिन अमचूर डालने से थोड़ी खटास आ जाती है तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन मैं कई बार बिना अमचूर के भी इसको बनाती हूँ तो भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अमचूर डालने से फ्लेवर थोड़ा सा और भी अच्छा हो जाता है, थोड़े से खट्टे खट्टे अच्छे लगते हैं। तो मेरी फैमिली में भी इसको अमचूर डाल के भी पसंद करते हैं और बिना अमचूर के भी पसंद करते हैं। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स घर में हमेशा अवेलेबल होते हैं। ये देखिए इस तरह से करेले बन के तैयार हो गए, बहुत अच्छे बने हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और खुशबूदार बने हैं। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब मैं इसे प्लेट में डालकर दिखाती हूँ। इसमें ऑयल भी बहुत कम लगता है और थोड़ा सा जो ऑयल अगर आपको लग रहा है तो आप इसको, अब मैं गैस को बंद करके आपको बताती हूँ कि अगर आप थोड़ा सा इसको साइड में करेंगे तो जो भी तेल होगा इसके अंदर जो भी है वो भी साइड से ऐसे निकल जाएगा। इसमें इतना कम तेल में, देखिए बिल्कुल भी तेल नहीं है इसके अंदर, ये इतने कम तेल में बनता है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होता है। तो देखिए अगर आप देखिए इस तरह से करने से भी तेल बिल्कुल भी बाहर नहीं आ रहा है और ये बहुत टेस्ट में दोगुना है ये। तो चलिए मैं इसे प्लेट में डालकर फिर आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, ये करेले की सूखी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। बहुत टेस्टी और खुशबूदार सब्जी है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है मैंने, आपने देखा है पूरे वीडियो में बिल्कुल पानी नहीं डाला है। तो सूखी सब्जी है, तो इसे अगर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो रोटी और पराठों के साथ आप इस सब्जी को ज़रूर ले जा सकते हैं, क्योंकि पानी नहीं है। तो ये सब्जी आप 1-2 दिन अपने साथ अगर रखेंगे तो ये चल जाएगी, ख़राब नहीं होगी और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है ही ये। और आप देख सकते हैं इसको झटपट बनने वाली, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट्स भी ज़रूरत नहीं पड़ती है डालने की, और जो भी घर में चीज़ें अवेलेबल होती हैं मसाले उसी से बन जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे आप रोटी या पराठे के साथ खाइए, लंच डिनर ब्रेकफास्ट में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और मेरे घर में तो इस तरह से करेले बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। जब भी ख़त्म होते हैं तो मुझे दोबारा बहुत जल्दी बनाने पड़ते हैं। करेले हर तरह से ही अच्छे लगते हैं, पर इस तरह के करेले भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो साइड में बेल आइकॉन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। मिलती हूँ मैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।